आदमी भागने की बेताब कोशिश में जंगली सुअर में बदल गया, लेकिन उसे पीछा कर रहे शिकारी अनुभवी पेशेवर थे। उन्होंने सब कुछ पहले देख रखा था। फर्श पर सील की गोलियां बिखेर कर उन्होंने सुअर को फिसलने पर मजबूर कर दिया। वह एक आर के नीचे दब गया और जल्दी ही एक बड़े जाल में फंसा लिया गया। इस दुनिया में इंसान और अलौकिक प्राणी साथ साथ रहते हैं। राक्षस जातियों की शक्ति बढ़ने के साथ दुनिया को बचाने की कुंजी एक साधारण डिलीवरी मैन पाशा निकला। एक दिन डिलीवरी करते हुए पाशा ने एक लड़की को देखा जिसकी गर्दन पर टैटू था, ठीक वैसा ही जैसा उसके बार बार आने वाले सपनों में था। हिम्मत जुटाकर उसने उसके दरवाजे पर दस्तक दी। जैसे ही दरवाजा खुला, दो अजीब दिखने वाले आदमी एलिवेटर से बाहर निकले। पल भर में पाशा को जमीन पर पटक दिया गया और वे आदमी लड़की की ओर बढ़े। वह कोई साधारण इंसान नहीं थी, वह डायना थी, वैम्पायर क्लैन की राजकुमारी। डायना अपने अपार्टमेंट में पीछे हटी, लेकिन दरवाजा किक मारकर तोड़ दिया गया। तभी एक भयंकर दिखने वाली महिला वैम्पायर खिड़की से छलांग लगाकर आई। संख्या में कम होने की वजह से डायना जल्दी ही हरा दी गई और पकड़ ली गई। जब उन्हें उसे बाहर घसीटकर ले जाया जा रहा था, डायना संघर्ष कर रही थी। लेकिन दीवार से टकरा दी गई, असहाय। ठीक समय पर पाशा फूड कार्ट लेकर आगे बढ़ा, डायना को आजाद कराया और भाग निकले। तभी एलिवेटर खुला और कई डेमन हंटर्स बाहर आए। एक गंजा आदमी ने बंदूक उठाई और गोली चलाई, लेकिन वैम्पायर आसानी से बच गई और एक भयंकर लड़ाई शुरू हो गई। पाशा और डायना बालकनी तक पहुंचे जहां भागने का कोई रास्ता नहीं था। उसने खुद को धातु के दरवाजे से सटा लिया, लेकिन एक विशाल पीछा करने वाले ने दरवाजा लात मारकर तोड़ दिया। जैसे ही हमलावर फिर झपटा, पाशा पक्ष में हट गया और एक टेबल को उनके बीच धकेल दिया, जिसकी एक टांग उस दैत्य में घुस गई और वह राख में बदल गया। हैरान डायना ने पाशा को अपना नियत रक्षक समझा और पूछा कि वह किस क्लैन से है। उसने उसे गहराई से चूमा, फिर उसे दूर खींचने की कोशिश की। ऊंची मंजिल से छलांग लगाना इंसान के लिए बहुत खतरनाक था, इसलिए उसने कहा, अगर तुम मुझे बचाना चाहते हो तो मुझे ढूंढने आओ। इससे पहले कि वह इमारत से कूद गई, तब तक डेमन हंटर्स ने दूसरे वैम्पायर को हरा दिया था। डायना वैम्पायर को रास्ते से हटा पाई और बालकनी तक पहुंची। यह सुनकर कि पाशा ने अकेले एक वैम्पायर को मार गिराया, गंजे हंटर को उस युवक में कुछ असाधारण लगा और उसने उसे अपनी टीम में शामिल होने का न्योता दिया। उसे क्या पता था कि यह दिखने में साधारण डिलीवरी मैन सभी राक्षसों का भविष्य का राजा बनने वाला था।